نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسول النبی الکریم ونحن علی ذالک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا اننی فی بحرک ممغرکم خجدی ساحل لنا اسقالنا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود پاک باواز بلند صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا نبی اللہ باواز بلند درود پاک پڑھو درشے پڑھو بابا سے بلند پڑھو نہائے تھی واجب الاحترام پیر طریقت راہبر شریعت جگر گوشہ وقی اعظم صاحبزادہ والا شان حضرت علامہ مفتی محمد محب اللہ صاحب نوری نہایت ہی واجب الاحترام زیوکار علماء کرام معزز سامعین عزیز دوستو واجب الاحترام بزرگو اور عزیز بھائیو السلام علیکم حضرات گرامی میرے تو پہلے خطیب پاکستان ترجمان اہل سنت حضرت قبلہ نوری صاحب بیان فرما رسن اللہ مسجد فضل اور ماشاءاللہ تسلسل نال دنیا دے نامور خطبہ دے تسی بیانات سن رہے ہو اور عظیم و شان اجتماع اللہ مسجد فضل اللہ تعالیٰ دی بارگاہ وچ دعا گو ہاں خالق کائنات حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے نال اس جگہ نو اسی طریقے دی با رونق با آباد رکھے اور اے فیض جاری و ساری رہے اور اس دار العلوم نو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے آمین ثم آمین علماء کا مرکز ہے ماشاءاللہ میرے لیے بہت بڑی سعادت ہے ابھی حضرت اعلان فرما رہے تھے ان کا اپنا اس نے زن ہے انہوں نے بہت کچھ کہہ دیا میرے متعلق میں تو یہی کہوں گا کہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا تو نے خرید کر مجھے انمول کر دیا یہ دوستوں دوست فرماتے ہیں حوصلہ افزائی کے لیے یہ ان کی خلوص ان کا محبت ان کی محبت ان کی مہربانی ہے ورنہ جب گریبان میں جھانکتا ہوں میں کبھی دھوکے میں نہیں رہا جب گریبان میں جھانکتا ہوں تو اپنی حیثیت معلوم ہو جاتی ہے یہ تو اسی کا فضل ہے اپنے محبوب کے صدقے میں اس کے چاہنے سے ذکر رسول کر رہا ہوں عزیزان گرامی ماشاءاللہ اسٹیج علماء کا ہے بڑے بڑے علماء جو علم تقوی اور کے لحاظ سے مجھ سے کہیں زیادہ ہیں میں تو علماء حق کا ادنا خادم ہوں اور مجھے اس پہ فخر ہے مجھے اس پہ فخر ہے کہ علماء حق کی خادمیت بہت بڑی سعادت ہے بلکہ یہ پچھلے جمعے غالباً ذکر چھڑا وہاں جمعے صحیح میں نے تو میں نے کہا کہ مجھے فخر حاصل ہے کہ ہم نے صاحبزادہ فیض الحسن شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ مولانا محمود عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور اس طرح نوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ مولانا نعت اللہ صاحب سانگلے والے رحمۃ اللہ علیہ ہم نے ان کے جوتے اٹھائے ہیں اور خوشی ہے فخر ہے کہ ہم نے اپنے اکابر کے جوتے اٹھائے ہیں پاپوش بردار ہیں ان کے یہ بہت بڑی بات ہے مسلمان بھائیوں اتنے کثیر علماء کے بعد میری باری آئی کیا کہہ سکتا ہوں بہرحال
आमदन बरसरे मतलब किसी बंदे नूं मनन दे समझान दे दो तरीके ने, एक टेक्निकल एक प्रैक्टिकल। उन्हूं इस तरह बयान कर देने हैं कि एक होंगे दसना कि तुसा अंज करना है, अंज करना है, अंज करना है। जदों किसी शख्सियत ने आना होवे ना, आने तो पहले बकायदा एक पीरियड अटेंड किया जाता है और उन्होंने ब्रीफिंग दी जाती है कि तुसी इस तरह करना है, चूंकि वह वकार, उसकी इज्जत, मेहमान की, आने वाले की अजमत, शान, फजीलत, वकार ए वे, लिहाजा उसकी शायाने शान इस तरीके नाल तुसा करना है, यह करना है, यह करना है। उसके प्रोटोकॉल बकायदा तरतीब दिता जाता है और बकायदा ब्रीफिंग दी जाती है। और दूजा होंगे प्रैक्टिकल करके वखाणा, दूसरा है कि प्रैक्टिकल करके वखाणा। सारी कायनात बनाई, बनाने तो पहले अल्लाह ने एक मेन इजलास बुलाया। मेन इजलास बुला के तो तमाम अंबिया जितने सरबराह हैं कौमां दे, एक लख कई हजार नबी रसूल पैगंबर, उन्हां दा इकट्ठ करके ते अल्लाह वहदहू ला शरीक ने फरमाया कि अज मेरे नाल वादा करो ते पक्का वादा करो, वादा करो मेरे नाल। बोलो अली उमरे दे टिकट दा ऐलान होया है, उसकी कुर्रा अंदाजी होनी है, उसकी अर खामोशी नाल सुनना है कि किदी वारी आउंदी है। मेरी अर खामोशी नहीं, मेरी अर कम अज कम अगो जवाब देना है। फ्रंट सीट पर बह के जो बंदा सोवे वो आप भी मरदा है तो ड्राइवर ने भी नाल लेंदा या सीट खाली करो किसी और बहन दो तो या सुभान अल्लाह माशाअल्लाह जजाक अल्लाह ये तौफीक ना हो तो इन्ना ले ले सही कुछ पढ़ना चाहिए। मौजूद सामईन हजरात आलमे रवा दे अंदर कट करके तमाम नबियां रसूलां पैगंबरां नूं बुलाया, बुला के आख्या वैज़ा खज़ल्लाहु मीसाकन नबीयीन, नबियो मेरे नाल वादा करो ते पक्का वादा करो। ज़िमन च एक छोटी जी बात कर जाना, अगर चे मौजू मेरा ये नहीं जाना अगे वे, अल्लाह ने आलमे रवा विच भी नबियां नूं नबी आख्या, आलमे रवा विच भी नबियां नूं बोलो नबी आख्या। मालूम होया नबी आ के नहीं बनता, नबी बना के भेजा जाता। और अल्लाह ने आलमे रवा दे अंदर भी नबियां नूं नबी आख्या। दुनिया का कोई कानून नहीं, कोई भी कानून दुनिया तो नहीं है, ना इत्थे ना उत्थे। वलायत के मुतलक है कि किसी नूं दित्ती जाए फिर कोल खुस गई होवे, ये तो हो सकता है। ये नहीं होया कि जिन्हों नबूवत दिती गई है उन्होंने फिर नबूवत को खोई भी गई हो, नबूवत दे के खोई नहीं गई। अल्लाह ने आलमे रवा के अंदर भी नबिया नू नबी आख्या है। मालूम होया नबी नबी हुंदा है, आलमे रवा च भी नबी है, बतने अतहर विच भी नबी है, बाप की पुश्त विच भी नबी है, ते जदो पैदा हुंदा है नबी नबी पैदा हुंदा है, नबी नबी पैदा हुंदा है। जदो नबी नबी पैदा हुंदा है ते ये आख्या जाए साढ़े अपने नबी, साढ़े नबी ने 40 साल तो बाद नबूवत मिली। ये अकीदा कोई बंदा मैनू कुरान तो साबित कर दे कि साढ़े नबी नू 40 साल तो बाद नबूवत में एक आयत कुरान दी पूरे कुरान चो कढ़ के विखा दे जिदा मन है कि अल्लाह ने आख्या हो मैं तेनों सुनिया 40 साल तो बाद नबूवत दी, मैं 10 लाख नहीं 20 लाख दे देंगा, 20 करोड़ कर लो, कहड़ा देना पैना। रोह बनाने वाली गल एक आयत कढ़ दो कि पूरे कुरान में रब ने आख्या हो सुनिया मैं तेनों 40 साल तो बाद नबूवत दी,
चलो कुरान नहीं एक हदीस कोई मादा लाल मैनू कट के विखा दे कि रब नबी आख्या हो मैनू 40 साल तो बाद नबुवत मिली है। ना कुरान ने दसिया है ना हदीस ने। आ जे बंद ने जी साढ़े जी कुरान हदीस मानने कुरान हदीस मानने साडा अकीदा कुरान हदीस है। मैं ना कुरान हदीस चो अपना अकीदा साबित कर दे हो अभी मान जाएंगे। मगर सूरज मगरब से तलू हो सकता है ये लोग अपना अकीदा कुरान से साबित नहीं कर सकते। सुनियो अकीदा कुरान में ही तुहाडा है ये पक्की गल। कुरान में अकीदा कुरान व हदीस में अकीदा अहले सुन्नत व जमात है। किसे पद बातन दा अकीदा कुरान में मौजूद नहीं। मैं ना मुंह मंगया ही नाम दे देंगा एक काट काट के विखा दो रब ने आख्या होवे मैं 40 साल तो बाद नबुवत दी है। एक हदीस विखा दो नबी ने आख्या होवे कि मैनू 40 साल तो बाद नबुवत मिली है। सही ना लंबे सही भी विखा दो मगर फाई लम तफालू वलन तफालू मां ने जमे ही कोई नहीं जिहड़ा अपना अकीदा कुरान हदीस चो कट के विखाए। तो उन पुछो जी असं कुरान हदीस मानने कुरान हदीस मानने कुरान हदीस मानने कुरान हदीस का इन्हों वास्ता ही कोई नहीं। तो जो अकीदा कुरान च नहीं हदीस में नहीं फिर ये उत्ते शोर मचाना किताबा लिखनिया गले फाड़ फाड़ के वादा करनिया कि साडा अकीदा जी ए नबी नू 40 साल तो बाद नबूवत मिली। क्यों? असल बात यह है कि यह अकीदा कुरान और हदीस में नहीं। ये अकीदा सिर्फ दुनिया सवार ने और आखरत बर्बाद करने और अंग्रेज से माल कमाने के लिए अकीदा याद गया। यह अकीदा कुरान हदीस विच नहीं। ये सिर्फ खुश करने वास्ते ईसाइयों खुश करने वास्ते और मिर्जियत का राह हमवार करने वास्ते अकीदा बनाया गया है। अहले सुन्नत का अकीदा हो जिहड़ा अल्लाह के कुरान विच नबी के फरमान विच बल्कि हजरत कुरान दसदा पिया कि आलम रवाज भी नबी नबी ये सुम्मा जाकुम रसूल मुसद्दिकुन लिमा माकुम फरमाया जो मेरा उदो भी रसूल ही आख्या है कि हजूर ने फरमाया फरमाया कि मैं उदो भी नबी सा जो आदम के जिसम के रूह भी दाखिल नहीं होया कुन तो नबी यम आदम बैन रूह वल जसद मैं तो उदो भी नबी सा जो आदम के जिसम के रूह भी दाखिल नहीं होया। अजीजा ने गिरामी अर्ज कर रहा कि आलम रवाज के अंदर इकट्ठ करके तो फरमाया नबीओ एक वादा करो मेरे नाल पक्का वादा करो कि तुहानू किताब हिकमत दिती होवे नबुवत दिती होवे फिर मेरा रसूल तुहाडी तस्दीक करता होया आ जाए। मेरा रसूल तुहाडी तस्दीक करता होया आ जाए। लतो मिनुन्ना बही वला तनसुरुन्ना मेरे नबी ते ईमान भी लियाउणा ते मदद भी करनी है। ईमान भी लियाउणा ते बोलो ईमान भी लियाउणा ते मदद भी करनी। वैसे तो आया करीमा दे विच इन्नी फजाइल जिहड़े ला तादाद वक्त भी मुख्तसारे और ज्यादा तो बयान भी नहीं हो सकेगा। लतो मिनु ना बही वाला तन सुरुना कि ईमान भी लियाउणा है ते मदद भी करनी। ते ईमान ऐ हकूमत पहले छोटी जी बात मालूम हो गया कि मेरा नबी सारिया नालो आला नबी है। बोलो मेरे आका सारिया नालो। अल्लाह करीम ने पहले सारिया कौमां दे सरदार ईसाइयां दे यहूदियां दे जिन्हें नबी रसूल पैगंबर आए ने उन्होंने को वादा लैके ते दसिया के जाके प्रैक्टिकल हर नबी दे आने वाले नबी ने दसिया कि एक आखर उस जमान नबी आने वाला है जिदी फजायल कमालात अजमत शान एवे कि उन्हें मन्या जे उदी शान उदे प्रोटोकोल उदे वकार उदे खसायस उदे फजायल ऐने और फरमाया कि इस तरह करना है सारे नबियों नू दस के भेजा के जाओ सारी कौम नू दस दे आखर उस जमान रसूल आ रहा है जिदी सारे तो वड्डी फजीलत वाला नबी बन गया। तो सरकारे में पहले नबियों के आने का मकसद सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आमद हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं हजरत इब्राहिम दी दुआ और हजरत ईसा दी बशारत मैं दुआए इब्राहिम और ईसा अलैहिस्सलाम दी बशारत। तो मुसलमान भाइयों मेरे इमामुल अंबिया सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें जेड़े सारे
सारे नबियों ने आके तस्करा इमामुल अंबिया दा कीता। और जिस वेले आए ने ईसाई यहूदी दीगर मुशरकीन जदो इनकार कीता ना, फरमाया वाए ते मन्या किन्ना सदीक अकबर उमर फारूक उस्माने गनी सहाबा ने मन्या, फरमाया वाए जाकी लाला हुम आमिनू कमा आमनन नास, मनना जे ते अंज मनो। फरमाया ओ नबी है कि जिदे तस्करे पहले होंदे रहे ने ईसाईओ यहूदियो जानते पहचानते हो इनकार करते हो, पर इनकार किया एक सन जिन्ना एक सन यहूदी जदो हजूर आए ने मजहब तीन सन यहूदी ईसाई और मुशरकीन त्रै सन और आने के उत्ते जिसले हजूर ने ऐलान नबुव्वत फरमाया इस्लाम चार और एक पंजवा केड़ा के जेड़ा मुसलमान ते नहीं सी मगर बाजार कलमा पढ़न लगते अब्दुल्ला बिन उबई वगैरह इस किस्म के लोग जिन्होंने मुनाफा कुरान ने आख्या बाजार कलमा ते पढ़ते सन मगर दिलों हजूर नु मनदे बोलो मनदे नहीं सन। और तरीका उन्हों का की सी तमाम मजहबी रसूमात मुसलमाना वालिया करते सन दिल विच कुफर सी दिल विच कुफर सी। और बात काबले गौर है दिल विच जिसले कुफर सी अल्लाह अकबर जी अच्छा अच्छा चलो माशा ये भी चंगा रवाज है जी। जदों जाग आ जाए उदों ही सही। अरज कर रहे मुसलमान भाइयों एक मुनाफिकीन दा टोला मार दे वजूद में आया जदों वेख्या कि मुसलमान नबी पाक दे गुलाम बढ़ रहे ने इस्लाम फैल रहा है हजूर दी गुलामी हो रही है कदी सदीक ने फारूक ने उस्मान ने अली सारे जिसम एक त्रीजा टोला एक मोमना और काफर के दरमियान जोड़ा वो किड़ा सी मुनाफिक बोलो किड़ा सी मुनाफिक उन्हां दी मजहबी रसूमात जड़िया ने ओते ईमान वाले नाल मिलदियां सन मगर उनका दिल काफर नाल तड़कदा सी उन्हां दा दिल काफर नाल तड़कदा सी। तो मुसलमान भाईओ फरमाया खालके कायनात ने कि मुनाफको जे मेरे नबी नु मनना जे ते इंज मनो जिवे इन्हां मुखलिस लोका ने असहाबे रसूल ने मनिया है। मोमिन और काफर दे दरमियान फर्क करना आसान है मोमिन और मुनाफक दे दरमियान फर्क करना इंतहाई मुश्किल है। बुखार दा बाजार वजूद नजर नहीं आता एक थर्मामीटर ला के टेंपरेचर चेक करी दे और मुनाफिक दी मुनाफकत बाजार रस्मा मजहबी रसूमात सारिया ईमान वालिया ने सारिया ईमान वालिया ने मगर चेक होगा जिस तरह काफर दे दिल विच अजमत रसूल नहीं मुनाफक दे दिल विच भी अजमत रसूल नहीं होगा रसूमात इस्लामी हो गया दिल इश्के मुस्तफा तो खाली होगा। मोमिन और मुनाफिक के दरमियान फर्क होगा मजहबी रसूमात एक जनगियां मगर मनण का तरीका की है। हजूर अली सलात उसलाम ने इलान फरमाया मैं हदीस पेश कर लगा फरमाया कोई ऐसा दरख्त दसो जेड़ा मोमिन की मानिंद हो। हजूर अली सलात उसलाम ने फरमाया ऐसा दरख्त दसो जेड़ा मोमिन की मानिंद हो। सियाबा फरमाते साड़िया नजर जंगल में दौड़ गई एक छोटे सियाबी बैठे जी उम्र सी बड़ी कम सी इस वे नाम मेरे जेन च नहीं अगर याद हो बंदा हजरत अब्दुल्ला बिन उमर हजरत सईदना फारूक आजम के बेटे आप बैठे ने सियाबा फरमाते ने कि साड़िया नजर जंगल में दौड़ गई कि किड़ा दरख्त होगा कि जेड़ा मोमिन की मानिंद होगा।
हजरत अब्दुल्ला बिन उमर फरमाउंदे ने मेरे दिल में ख्याल आ गया, मगर अकाबर सहाबा बैठे सन, बुजुर्ग बैठे सन, मैं मुनासिब ना समझिया। हजूर ने फरमाया हाँ भाई ऐसा कोई दरख्त, अर्ज की अल्लाह जाने और अल्लाह का रसूल जाने। जिसने जवाब दिता फरमाया खजूर। की फरमाया बोलो? खजूर। जी हाँ माशाल्लाह, ये भी कैसी खूबसूरत दरख्त है। वैसे कुदरती तौर पर अल्लाह ने एक हुसन दिता है कि इद हिजर उदासी ये महसूस होता है। मैं तो जिसने वेखना तो मरज करना पाया क्यों। फरमाया खजूर। गुलून जोरना यार सुल्ला नजरे करम फरमा हजूर खजूर किमें। मरज करना तवज्जो फरमाना खजूर मोमिन दी माने दे क्यों। जिसले पतझड़ का मौसम आता है खजान का हर दरख्त पत्ते झाड़ जाता है। चब ठीक है ना, बोलो तो सही। हाँ पत्ते झाड़ जाता है, वो कोना शोना हो जाता है, पत्ते झाड़ जाता है, तने का साथ छड़ जाता है। खजूर एक ऐसा दरख्त है खजान हो, बहार हो, मौसम कैसा हो, जो कुछ भी हो, इदे पत्ते कदी तने दा साथ नहीं छड़ दे। फरमाया खजूर मोमिन दी मानें दे। जिवें हालात कैसे भी होन, भावें खजां होवे, पतझड़ होवे, हर दरख्त दे पत्ते उदा साथ छोड़ जाते हैं, हर दरख्त के पत्ते झड़ जाते हैं, उस पे वीरानियां आ जाती हैं। खजूर का दरख्त ऐसा दरख्त है जो कदी आप कभी भी अपने तने का साथ नहीं छोड़ता। फरमाया मोमिन हालात कैसे हो, जो भी हो, जो कैसे भी हो, अकेला सख्तियों हो, जो कुछ भी हो, वो दामने मुस्तफा नहीं छोड़ता। तुसीं नारे च शामिल हो जाते हो तो हौसला अफजाई भी होनी सी, जौक भी होना सी। एडा भी बंदा बेरुखा होके पवे तो की मजा नहीं। नारे का जवाब तो ठीक दे छ। हजूर दे गुलाम नू दावत है बिशाकी, बाकी बिशाक ना बोलन, बाबा से बुला। नारे तहकीक। फरमाया खजूर एक ऐसा दरख्त है जिदे पत्ते उदे तने दा साथ नहीं छोड़ दे। मोमिन होवे हालात की हो जावन, दामने मुस्तफा ना छड़े, दामने मुस्तफा। फरमाया मोमिन होवे जिहड़ा दामने मुस्तफा ना छड़े, बल्कि उदा की होवे कि हर चीज सरकार दी गुलामी चो। उदा तर्जमा नजम च कर लेने तुहानू होश आ जाएगी, मेरी भी नींद उड़ जाएगी। सुभान अल्लाह हो गए थे है जौक मिलके कह नहीं कहना तो ना सही। कोई फर्द वाजब नहीं, उच्ची पढ़ना कोई फर्द वाजब नहीं, जेड़ा ना पढ़ेगा तो कोनू कोई अजाब नाजल हो चलिया, यह नहीं गल। नेकी है तो बाद औकात नहीं मूड हुंदा नेकी दा काम करन दा। जे ना मूड होवे ते तां वी कोई डर नहीं, ना पढ़ो क्यों जी। वाह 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 सुभान अल्लाह। अच्छा हुण गल सुन, ना वी मूड होवे तां वी कोई अर्जी, मगर वडेरा बंदा नहीं पढ़ सकता कोई अर्ज नहीं, उन्हूं वी आराम करन दिओ। आउंदा नहीं सादा है तां वी कोई अर्ज नहीं, कोई जबर नहीं। आउंदा भी होवे, सेहतमंद भी होवे, ते नीयत भी नेक होवे, फिर ना पड़े वादा करके फिर जाना, ये जुर्म है। वादा करके फिर जाना, जिन्हें हौली पढ़ना है वह भी हाथ ना चुकन, मैं कोई कसम नहीं पाई। फिर भी जेड़ा धोखा देवे वो अल्लाह तो पाए, सरगी का वेला। जिन्हें मिल के पढ़ना वह बंदा हाथ खड़ा कर।
बाबा से बुलंद जिसे पढ़ना है, बाबा से बुलंद चुकी रखे जरा। माशाल्लाह माशाल्लाह जी सारे आदोगी। अगर वाकयातन तुसी वादे दे पक्के रहे बाबा से बुलंद पढ़िया ना, फिर ते हद हो जाएगा। फरमाया कि हर चीज हजूर जिमें खजूर दे पत्ते खजूर दे तने दा दामन नहीं छोड़ते, मोमिन होवे जिहड़ा किसे सूरत भी दामन मुस्तफा ना छोड़े, जान माल औलाद हर चीज कुर्बान करे मगर दामन मुस्तफा। आला हजरत दी जबान विच तर्जमा कर, आपने आख्या तेरे नाम पे करूं जान विदा। माशाल्लाह कई चेहरे मैं हाली भी वेखे ने जेड़े टच तो मस नहीं हुए, मिलके गलो तेरे नाम पे करूं।